أعوذ بالله من الشيطان اللعين اللعيم الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق الصلاة والسلام على رسول الأنام سيدنا ونبينا وشفينا محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين بالقاسم محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أعداء الله لعنة جارية باقية سارية لازمة واجبة أبدية أزلية نامية متوالية متراكمة من أول الدنيا إلى قيام يوم الدين آمين يا رب العالمين ثم آمين ثم آمين ثم آمين أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق الصادقين وقاله الحق بسم الله الرحمن الرحيم ألم ترى كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء صلوات پڑھیں محمد علیہ وسلم بھائی آپ حضرات سے میرا التماس یہ ہے کہ آپ شکست خوردہ لشکر کی طرح نہ بیٹھیں کہ جب وہ شکست ہو جاتی ہے لشکر پھر ٹکڑیوں میں آتا ہے تھوڑا سا آ گیا دوڑ کے پھر آ گیا پھر آ گیا تو آگے آ رہے ہیں قائد سے ادھر ہو جائیں آگے ہو جائیں ادھر کو یہ دائیں بازو کی جماعت تھوڑا سا ایسے ہو جائیں تو کہ مجلس کا اپنا ایک اسٹائل ہے ہمارا انڈیا پاکستان والوں کا اردو زبان والوں کا تو وہ اچھا لگتا ہے ایرانی اسٹائل نہیں ہے ہمارا آئے اور ایسے دیواروں سے چپک کے بیٹھ گیا ہاں جو جوان بچے ہیں ان کا تو دیوار سے لگنا ہے کوئی مطلب نہیں اس لیے کہ سہارا دینے کی عمر ہے سہارا لینے کی تھوڑی ہے کوئی تو اس لیے بہرحال جو بزرگان ہیں ان کا حق بیٹھ رہے ہیں مسئلہ نہیں ہے کوئی تو سورہ مبارکہ ابراہیم قرآن کے 13ویں پارے کے 14ویں سورے کی 24ویں آیت جسے میں نے آپ کے سامنے سرنامہ سخن کی حیثیت سے پیش کیا اس میں ارشاد ہو رہا ہے کہ الم ترا کیف ضرب اللہ مثلا کلمۃ طیبۃ طیبۃ اچھا جو علم بلاغت سے واقف ہیں جو عربی سے واقف ہیں لوگ مولانا تشریف فرمائیں یہ بخوبی جانتے ہیں اس اسلوب کو جس اسٹائل میں کہا جا رہا ہے الم ترا جیسے داد لینے کا انداز ہوتا ہے ایسے کہا جا رہا ہے الم ترا کیف ضرب اللہ مثلا کلمۃ طیبۃ اے میرے حبیب محمد احمد محمود کیا تم نے نہیں دیکھا کہ تمہارے رب نے کتنی اچھی مثال بیان کی ہے کہ کلمہ طیبہ شجرہ طیبہ جیسا ہے کیا تم نے نہیں دیکھا ارے ہم نے کتنی بہترین مثال بیان کی کیا تم متوجہ نہیں ہوئے بالکل وہی انداز جیسے کوئی توجہ دلاتا ہے نا ذاکر کوئی خطیب وہی داد لینے والا انداز کیا تم نے نہیں دیکھا کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ ہم نے کتنی بہتر مثال بیان کی ہے کہ کلمہ طیبہ شجرہ طیبہ جیسا ہے کیا ہے صاحب کلمہ طیبہ اول کلمہ طیب تو کیا ہے لا الہ الا اللہ ہے کلمہ طیبہ اللہ کہہ رہا ہے کہ لا الہ الا اللہ شجرہ طیبہ جیسا ہے عزیزان گرامی جو بات کہوں محسوس کرنے کی کوشش کیجئے گا اللہ یہ نہیں کہہ رہا کہ لا الہ الا اللہ شجر طیبہ جیسا ہے نہیں اللہ کہہ رہا شجرائے طیبہ جیسا ہے شجر نہیں کہتا اللہ کہہ رہا شجرے جیسا ہے اس لیے کہ شجر درخت ہوتا ہے شجرہ خاندان ہوتا ہے
अल्लाह किसी पाक खानदान का जिक्र करके कह रहा है कि ला इलाहा इल्लल्लाह इनके जैसा है। सलवा पढ़े मोहम्मद वाल मोहम्मद। हमारे मौजू के साथ ही वही हैं जो अब से बैठे हुए हैं, बाकी जो आ रहे हैं सवाब में वो हमारे शरीक हैं, मौजू में बाद में हमारे शरीक नहीं होंगे। बहरहाल एक मिनट में जो लोग पहुंचना है जिन्हें पहुंच जाएं, मैं अपनी गुफ्तगू को मुसलसल कर रहा हूं। तो अजीजाने गिरामी, ए हबीब, क्या तुमने नहीं देखा कि कलमा तैयबा शजरा तैयबा जैसा है, यानी किसी पाक खानदान का जिक्र करके अल्लाह कह रहा है कि ला इलाहा इल्लल्लाह इनके जैसा है। तो अजीजाने गिरामी, अब हमारी जिम्मेदारी बनती है कि हम तलाश करें वो खानदान कौन सा है कि जिनके जैसा ला इलाहा इल्लल्लाह है। जैसे कुरान में अल्लाह खुद कह रहा है कि ला इलाहा इल्लल्लाह ये कलमा इसी तरह पाक है जैसे ये पाक है। तो अजीजो, अगर मैं किसी बंदे को कहूं कि साहब फला बंदा तो शेर की तरह बहादुर है, फला बंदे का जिगर तो शेर जैसा है, तो शेर जैसा कोई होता होता नहीं है, उसे तरक्की दे के शेर तक लाया जाता है। अगर मैं कहूं फला बंदा हातिम की तरह सखी है, तो जब किसी की सखावत को इज्जत देनी हो तब हातिम से मिसाल दी जाती है। तो अजीजाने गिरामी, हातिम जैसा है नहीं, हम मिसाल दे के इज्जत अफजाई कर रहे हैं। वो शेर जैसा है नहीं, मिसाल दे के इज्जत अफजाई कर रहे हैं। ये इल्मे बलागत का कायदा है कि जब मुशब्बा की इज्जत बढ़ानी हो तो मुशब्बा बेही के जरिए बढ़ाई जाती है। अगर हम कहें जैदुन कल असद, जैद शेर जैसा है, तो जैद की बहादुरी को इज्जत देनी थी, लिहाजा शेर से शबाहत दे दी गई। किसी की सखावत को इज्जत बख्शनी थी, लिहाजा हातिम की सखावत से शबाहत दे गई, मिसाल दे दी गई। तो अजीजाने गिरामी, अल्लाह जब अपने कलमे को इज्जत देना चाहता है तो वो 14 से तशबीह देता है। तो ये मकाम सोचने का है उनकी इज्जत कितनी बड़ी होगी। सलवा पढ़े मोहम्मद वाल मोहम्मद। बजा के सुनिएगा, बोलते रहिएगा, आगे वालों के कुछ फरायद होते हैं, समझिएगा। ये इसलिए के लश्कर में जो आगे वाला हिरावल दस्ता होता है, पहले वाली सफ होती है, पहला वार उन्हीं को रोकना होता है। तो लिहाजा ऐसा ना हो कि आप पहली वार में गिर जाएं और मसला पीछे तक पहुंच जाए। तो अल्लाह क्या कह रहा है, तरक्की दी जाती है। जब हम कहें तरक्की दी जाती है, जिसो तरक्की दी जाती है, ये कायदा तशबीह है कि फला बंदा हातिम की तरह है, यानी तरक्की दे के वहां तक लाए। फला बंदा शेर की तरह है, यानी तरक्की दे के वहां तक लाए। अल्लाह कह रहा है ला इलाहा इल्लल्लाह 14 जैसा है। तो हम भी तो यही कहते हैं भाई कि जब ला इलाहा इल्लल्लाह है तरक्की याफ्ता कलमा, तरक्की याफ्ता कलमा भी जब तरक्की करे, जब इनके जैसा होता है, तो कोई पिछड़ी जात का बशर मोहम्मद जैसा कैसे हो गया। मंजिल है भाई, सलवा पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। तो हम ही जैसे थे, हम ही जैसे थे भाई, बड़ा फर्क है तुम में और उनमें। लीजिए बात आ गई तो कहता चलूं, मेरे मूड में नहीं था। क्या है, बड़ा फर्क है, वो बशर, हां वो बशर हैं, तुम बाशर हो। वो नूर अलन नूर, तुम नूर से बहुत दूर। वो बहरे जखार, तुम खतराए बेकार। वो इल्म वाला, तुम जहल वाले। वो आल वाला, तुम रियाल वाले। वो बोले तो हदीस कहलाए, तुम बोलो तो गुफ्तगू कहलाए, तुम पढ़ो नाविल कहलाए, वो पढ़े कुरान कहलाए। तुम कानून बनाओ शिद्दत हो, वो कानून बनाए हुज्जत हो। तुम अपने दोस्त से मिलो मुलाकात कहलाए, वो अपने हबीब से मिले मेराज की रात कहलाए। बोलो बोलो भाई। तुम जकात वाले, वो सलात वाला। तुम सदके वाले, वो हदीये वाला। भाई एक फर्क तो सबसे बड़ा ये, 1400 बरस गुजर गए, हर बंदा बोलेगा 1400 बरस से आज तक सहाबी हो, ताबई हो, मौलवी हो, मुल्ला हो, मुज्तहिद हो, उम्मती हो, 1400 बरस से आज तक सबके सब रजी अल्लाह मोहम्मद सल्लल्लाह। तो अजीज आने के रामी,
ये अहले बैत तो खानदान है, जब ला इलाहा इल्लल्लाह तरक्की करे तब शजराए तैयबा जैसा होता है। और अल्लाह का कानून यह है कुरान में कि वो अपनी जिस चीज को इज्जत देना चाहता है इनसे मंसूब कर देता है। हाँ हाँ, जो इनसे मंसूब हो गया उम्मती कहलाया, इज्जतदार हुआ, तो अज़ीज़ान करम इनसे मंसूब कर देता है। अच्छा, इसलिए कुरान मजीद में है जनाब इब्राहिम के बारे में तारीफ बयान करते हुए अल्लाह कहता है इन्नहु काना सिद्दीकन नबिया, इब्राहिम मेरा सच्चा नबी था, इब्राहिम मेरा सिद्दीक नबी था। कैसे सच्चा? जब पूछोगे तो आपको जाके देखेगा फतुल बारी वगैरह, कैसे सच्चे? जैसे कुरान की एक आयत सच्ची, यानी इब्राहिम को जब तरक्की दी गई तो एक आयत से तुले, तवज्जो चाहता हूं जाने ग्रामी, जब इब्राहिम की सदाकत को तरक्की दी गई, वाकई कुरान का एक हर्फ, एक लफ्ज, एक नुक्ता, एक ज़ेर, एक ज़बर, उसमें कोई झोल तो हो ही नहीं सकता, उसमें कोई शक व शुबा तो हो ही नहीं सकता, उसमें किज़्ब का शायबा तो हो ही नहीं सकता। लिहाजा इब्राहिम ऐसे सच्चे जैसे कुरान की एक आयत सच्ची। क्या है इब्राहिम? जाके तारीख पढ़ो, पता चलेगा मेमार हरम इब्राहिम, इमाम उन्नास इब्राहिम, शेख उल अंबिया इब्राहिम, शेख बथा इब्राहिम, पैगम्बरों का पैगम्बर इब्राहिम। मगर जब उनको तरक्की दी गई कुरान की एक आयत से तुले, तो अजीजो कुरान में 6666 आयतें हैं ना, तो मैंने कुरान से पूछा, कुरान ये बता इब्राहिम एक आयत जैसा सच्चा, और कुरान कैसे सच्चा? आवाज आई सूरह ज़ारियात 51 सूरा, उसकी 35वीं आयत ने कहा इन्नहु लहक्कुम मिस्लमा अन्नकुम तंतकून, ए आले मोहम्मद हमें अपने परवरदिगार होने की कसम इब्राहिम एक आयत की तरह सच्चा, सारी आयतें तुम्हारी तरह सच्ची। तो जाने का नाम तमाम आयतें कैसे सच्ची? जैसे आले मोहम्मद सच्चे, जैसे अहले बैत सच्चे, तो तमाम आयतें अहले बैत की तरह सच्ची। और लीजिए साहब, ये अहले बैत भी जो लफ्ज है ना, ये कॉम्बिनेशन है दो लफ्जों का, ये एक लफ्ज नहीं है, एक अहल और एक बैत, ये दो से मिलकर बना है। अब बड़ा शौक है लोगों को अहले बैत में शामिल होने का। तो भैया अहले बैत है कौन? तो पहले बैत को समझो, तब अहले बैत समझ में आएगा। जब तक बैत समझ में ना आए, अहले बैत समझ में नहीं आएगा। तो भैया ये बैत क्या है? बैत किसे कहते हैं? कसाब बैत, बैत बैतुल्लाहिल हराम जैसे, ये बैत है। तो भैया वो बैत कौन सा है? क्या वो वही बैत है जिसके लिए पासपोर्ट बनवाना पड़ता है, जिसके लिए वीजा लगवाना पड़ता है, जिसके लिए कई हजार डॉलर खर्च करने पड़ते हैं, तब जाके वहां तक जाया जाता है। हमने कहा साहब हमें दिखाओ, हमें बड़ा इश्तियाक है। लीजिए साहब, पासपोर्ट बनवाया, वीजा लगवाया, एक काफले को ज्वाइन किया, जाके जद्दा एयरपोर्ट पे उतरे, वहां से किसी होटल का इंतजाम किया, टैक्सी हमें लेके पहुंची। जब मक्के पहुंचे तो जाके देखा बड़ी बड़ी इमारतें, बड़ी खूबसूरत इमारतें, टाइल्स लगी हुई इमारतें, संगे मरमर लगी हुई इमारतें, कई कई मंजिला इमारतें, बहुत अच्छे अच्छे होटल, बहुत अच्छे अच्छे महल, शाहों के महल, बादशाहों के महल, शाहाने सऊदी अरब के महल। मैंने कहा साहब क्या जरूरत है कि आखिर एक छोटी सी इमारत के चक्कर लगाए जाएं? ये बड़ी खूबसूरत है, इसके चक्कर लगा लो। कहा साहब हज नहीं होगा। मैंने कहा भैया क्यों नहीं होगा? कहा सब डॉलर खराब हो जाएंगे जितने लेकर आए हो, हज नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? कहा ये बैत नहीं है, जब तक बैत के चक्कर ना लगे हज नहीं होता। हाय हाय, तो भैया ये बैत क्या है? मैंने कहा साहब बैत क्या है? तो एक साहब ने होटल की खिड़की से हमको दिखाया काले पत्थरों की छोटी सी इमारत जिसके ऊपर काली चादर पड़ी हुई है। कहा साहब वो जो चादर के नीचे है वो बैत है। तो मसला हल हो गया ना, जो जो चादर के नीचे वो बैत है, जो चादर फातिमा में है वो अहले बैत है। हमारी मजबूरी है, हमें मजमा चाहिए, फिर हम खुल के भी पढ़ते हैं, खिल के भी पढ़ते हैं। और अगर मजमा ना हो तो भैया देखो, चाहे जाकिर हो, चाहे मौलवी हो, या नोए खान हो, या मरसी खान हो, काम चलता नहीं है फिर, समझे? तो क्या है? ये है अहले बैत। एक साहब ने, या है कुफी हज्जाज इब्ने यूसुफ का दौर, तारीख जुल्म का बदनाम तरीन नाम, दो तीन लोग तो इतने बदनाम हुए ही हैं, एक हज्जाज, एक मुतवक्किल,
समझिएगा, जी हाँ वो भी है, यकीनन है, उस शजरे में तो बहुत कुछ है। लेकिन मगर बहरहाल एक जमाने करीब में गुजरा, एक हज्जाज गुजरा, एक सद्दाम गुजरा, समझिएगा जी, यही तो वो लोग हैं जो तारीख जुल्म में बदनाम तरीन नाम है। हज्जाज इब्न यूसुफ, एक मर्तबा उसने जाया मक्की को बुलाया, उसका शेवा ये था कि जब तक एक शिया अली को कत्ल न कर दे रोजाना, तब तक दोपहर का खाना नहीं खाता था, चमड़े का दस्तरखान भी जाता था जिसपे सर ला के रखा जाए, जब आंखों से खून देख ले तब खाना खाता था। एक एक वक्त में उस सस्ते दौर में जब आदमी नहीं मिलते थे, उसके जिंदान में 30-30 हज़ार शियाने अली कैद हुआ करते थे। बाजी जाने गरामी, ऐसा जालिम इंसान, उसने कहा आज किसी स्पेशल शिया को पकड़ के लाओ ताकि हम दोपहर का खाना खा सकें, उसे कत्ल कर सकें। जर खरीद गुलाम ने अली के गुलाम का नाम बताया, जैसे ही कहा वो कौन है, कहा यह मक्की है, बुलाया गया। जब यह आ गए तो एक मरतबा हज्जाज कहता है, ए यहया हमने सुना है तू अली को कलमाए तैयबा में शरीक करता है, औलादे अली को औलादे रसूल कहता है। यहया ने कहा बेशक हम ऐसा करते हैं। कहा देख तेरा सर काट लिया जाएगा वरना तुझे कुरान से दलील देना पड़ेगी। अब देखिए यहां पे कहना आसान है, वहां कहना आसान नहीं था, इसलिए कि उस दरबार में खंजर जुल्म शहरक को छूता हुआ दिखाई देता था, मौत के पंजे नजर आते थे, चारों तरफ से आग बरसाती आंखें दिखाई देती थी। नामे अली सुन के खिलने वाले चेहरे नहीं थे, नारे हैदरी की आवाज नहीं थी, खून की तहारत का पता देने वाली चेहरे की मुस्कुराहट नहीं थी। अजीज उस दौर में एक मरतबा अली के दीवाने को जैसे ही उसने कहा कि दलील देना पड़ेगी वरना हम सर कटवा लेंगे, यारा ने आंखों में आंखें डालकर कहा जाज मुंह संभाल के बात कर, हम अली के गुलाम दलील देने में डरते नहीं है, सर देने से डरते नहीं है। का दलील देना पड़ेगी, का चाह हम दलील देंगे, का देख तुझे साबित करना पड़ेगा हसन हुसैन औलादे रसूल हैं, और आए मोबाइल मत पढ़ना, पहले की बिल्ली बाहर आ गई, आया मोबाइल मत पढ़ना, इसके अलावा आयत पढ़नी पड़ेगी। कच्चा हज्जाज तेरे सूरह आले इमरान याद है? उसने कहा हम हाफिज़ कुरान है, बड़ा पुराना गरूर है। उसने कहा हम हाफिज़ कुरान है, उसने कहा अगर तू हाफिज़ कुरान है तो आले इमरान हमारे याद है, हम सूरह पढ़ रहे हैं, जरा गौर से सुन। ये कह के यहया ने एक मरतबा सूरह आले इमरान को पढ़ना शुरू किया, और वो पढ़ते जाते हैं आले इमरान को, पढ़ते पढ़ते बीच में एकाएक ड्रॉप कर दी, बस जैसे एक आयत छोड़ी फौरन एक मर्तबा हज्जाज कहता है, ए यहया तुमने एक आयत छोड़ दी। का जो हमने छोड़ी है वो तू पढ़ दे। हाय हाय हाय, अरे कहां हो भाई, का जो हमने छोड़ी है वो तू पढ़ दे। बस उसने फौरन आयत पढ़ी कि मा उनजलना, कि जो हमने नाजिल किया इब्राहिम पर और इसहाक पर और याकूब पर, और हमने करार दिया औलादे इब्राहिम में याकूब को, इसहाक को, असबात को, मूसा इब्ने इमरान को और ईसा इब्ने मरियम को। तवज्जो नहीं किया आपने, बात हो भी गई। अजीजाने ग्रामी क्या कहा कुरान की आयत ने, कहा जो आयत उसने पढ़ी कि हमने फला को फला को फला को और ईसा इब्ने मरियम को औलादे इब्राहिम में करार दिया। फौरन एकदम यहया ने कहा जरा ये बता, जब ईसा के बाप नहीं था वो इब्राहिम की नस्ल में कैसे हुआ? का वो मरियम की वजह से, मरियम नस्ल इब्राहिम में थी, का शर्म नहीं आती 70 नस्लों के बाद? मरियम की वजह से ईसा बेटा हो इब्राहिम का फकत एक नस्ल के बाद, फातिमा की वजह से हसन हुसैन रसूल के बेटे ना होंगे। बोलो बोलो, कलमाए तैयबा शजराए तैयबा जैसा है। अजीजाने ग्रामी अच्छा क्या है ये कलमा तैयबा? कहते हैं अली वलीउल्लाह कहां से लाए? जी हां कुरान से लाए, गदीर के मिंबर से लाए, अहद के मैदान से लाए, शब हिजरत के बिस्तर से लाए। ये अली वलीउल्लाह कहां से लाए? लीजिए कुरान से साबित करो, हर चीज तो कुरान में है साहब। हां लीजिए कुरान की आयत पढ़ दूंगा मैं, क्योंकि हदीस शरीफ जईफ होगी, कुरान शरीफ जईफ नहीं होगा। तो अजीज़ाने ग्रामी सूरह फातिर
35वां सूरा और उसकी 10वीं आयत, इरशाद हुआ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मन काना युरीदुल इज्जता फलिल्लाहिल इज्जतु जमीआ इलैहि यसदुल कलिमुत तय्यिब वलअमलुस सालिह यरफउहु, कि जिसे जिसे इज्जत चाहिए, कुरान ने कहा जिसे जिसे इज्जत चाहिए सारी इज्जतें अल्लाह के पास महफूज हैं। यानी डॉलर में इज्जत नहीं है, रुपये में इज्जत नहीं है, दरहम दिनार में इज्जत नहीं है, इज्जत तो अल्लाह के पास है, वो जिसे चाहे उसको दे दे। मन काना युरीदुल इज्जता फलिल्लाहिल इज्जतु जमीआ। फिर आगे आयत ने कहा इलैहि यसदुल कलिमुत तय्यिब, जागना भाई जागना, इस आयत को याद रखना, इसकी तफसीर को 100% लोग याद रखें। क्या है इलैहि यसदुल कलिमुत तय्यिब, और तय्यिब कलमे उरूज करके अल्लाह तक जाते हैं, तय्यिब कलमे अर्श आदम तक जाते हैं, सऊद करते हैं, उरूज करते हैं, ऊंचाई की तरफ फ्लाई करते हुए अर्श आदम तक पहुंचते हैं। तय्यिब कलमे इलैहि यसदुल कलिमुत तय्यिब, आय हाय इलैहि यसदुल कलिमुत तय्यिब, क्या लफ्ज रखा कुरान ने, तय्यिब कलमे उरूज करके अल्लाह की तरफ जाते हैं। अल्लाह ने आयत में अल कलिमतु तय्यिबतो नहीं कहा, इलैहि यसदुल कलिमुत तय्यिब, कारगर अल कलिमतु तय्यिबतो कहता तो मुफज्जल पढ़ने वाला नहीं था, चूंकि मौजू पे बनती ही नहीं। लेकिन मौलाना तशरीफ फरमाइन से पूछिए, अल्लाह ने कलमा नहीं कहा, कलिम कहा। भाई कलिम है जमा का सीगा, कलिम है जमा का सीगा, कलमा नहीं कहा, कलिम कहा। और जमा अरबी में होती है कम से कम 3 पर, भाई बात हो गई। काश इंडिया के बालड़ी वाले ही होते, सब तो बात बन जाती, समझे। इलैहिस्सुल कलिमुत तय्यिब, तय्यिब कलमे उरूज करके कलिम है जमा का सीगा, और अरबी में जमा कम से कम 3 पे बोली जाती है, तो कुरान कह रहा है ना कि 3 पाक कलमे, हाय हाय हाय, कुरान कह रहा है 3 पाक कलमे उरूज करके अल्लाह तक जाते हैं। 3 हो तो जाते हैं, वरना नहीं जाते हैं, हाय हाय। 3 पाक कलमे तो हमें सुनाओ क्या है, कल ला इलाहा इल्लल्लाह एक कलमा, मोहम्मद रसूलुल्लाह, भाई अब भी 2 हुए, तीसरा कहां है भाई। यहां 3 कलमे सुनाओ, 3 होंगे तो अल्लाह तक जाएंगे। अच्छा हम नहीं कहते अली वलीला पढ़ो, किसी का भी पढ़ लो, हम नहीं कहते अली का कलमा पढ़ो, मगर आयत पे गौर करके पढ़ना, कुरान ने कहा है कलमा तो हो मगर पाक आदमी का हो, ना पाक आदमी का ना हो। मिल के बोला करो सब, हाँ लगाना के शाखे मवद्दत पर कवल खिल गया। तो अजीज आने ग्रामी, हाँ हाथ उठता है तो खूबसूरत मंजर बनता है, लगता है कि जैसे मन कुंत मौला की बैत हो रही हो। अजीज आने ग्रामी, तो ये क्या है, 3 कलमे, 3 पाक कलमे, कलिमुत तय्यिब, कैद तय्यिब की कैद है, सिफत है उसकी, 3 पाक कलमे अल्लाह की जात तक जाते हैं। तो सुनाओ भैया तीसरा कलमा, तो कलमा होगा मगर पाक आदमी का होगा, नापाक आदमी का नहीं होगा। तो अजीजा ने कहा ये नापाकी क्या है, तो कुरान की आयत ने कहा अर्रैबो रिजसुन, नहीं रसूल ने कहा अर्रैबो रिजसुन, शक निजासत है, शक निजासत है, और जो शक करे वो नजीस है, हाय हाय। भाई बोलो, भाई बोलो, शक निजासत है और जो शक करे वो नजिस है। तो भैया अब किसी का भी कलमा पढ़ो, शक वाले का कलमा नहीं, अब कभी भी शक करे, ला इलाहा इल्लल्लाह में शक करे, या मोहम्मद रसूल अल्लाह में शक करे, रसूल की जंग में शक करे, या रसूल की सुलह में शक करे। तो अजीजो कलमा पाक आदमी का कलमा, ना पाक का नहीं। अच्छा चलो कुरान से पूछे, कुरान ये नजासत क्या है, तो कुरान ने कहा फजतनिबुर रिज्सा मिनल औसान, अरे बुतों की गंदगी से बचो, हाय हाय हाय, बुतों की गंदगी से बचो। परवरदिगारा क्यों बचे, का इसलिए कि ये खुद भी नजीस हैं, जो इनकी पूजा करे वो भी नजीस है। तो कलमा तो होगा मगर उसका होगा जिसने कभी बुतों के आगे पेशानी ना रगड़ी हो, और जिन्होंने 40 साल 38 साल 36 साल बुतों को सजदे किया। सलावत मोहम्मद, आगे तशरीफ ले भाई, हाउस फुल हो चुका, आगे आइएगा, पीछे जगह नहीं है, कुछ लोगों को आना है। सलवार पढ़ते हुए जल्दी,
वरना ये शिक्षिका खत्म हो जाएगा जल्दी। आगे आने जल्दी आए जल्दी पीछे वाला का बाजूजाने ग्रामी। तो कलमे होंगे तीन कलमे, और कमाल की बात यह होगी कि पाक कलमे, तो कलमा जब पढ़ा जाएगा पाक का होगा ना पाक का नहीं होगा। तो ला इलाहा इल्लल्लाह है पाक कलमा, मोहम्मदुर रसूलुल्लाह है पाक कलमा, अब तीसरा भी कलमा पाक होना चाहिए और इसी तरह पाक हो जैसे ला इलाहा इल्लल्लाह पाक है, जैसे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह पाक है। तो फिर वो कौन होगा जो ला इलाहा इल्लल्लाह की तरह पाक हो, जो मोहम्मद रसूल अल्लाह की तरह पाक हो। अच्छा हम कहें साहब हमारा तो कोई एतबार ही नहीं, हमारी तो गवाही में कबूल नहीं, लेकिन अगर अल्लाह और रसूल किसी को पाक कहे फिर तो कबूल कीजिएगा। आइए अगर वली बनाना है, अगर किसी वली का कलमा पढ़ना है तो वली जाके खानकाहों में तलाश ना करो, मस्जिदों मंदिरों मदारों पे तलाश ना करो, चौकटों सरकारों दरकार में तलाश ना करो। अगर तुमको वली तलाश करना है 13 रजब को काबे की छत के नीचे आ जाओ, लोगो काबे की दीवार में दर बना। वो फातिमा जाके दोबारा 3 दिन बाद वापस आई, जैसे ही बाहर निकली एक मरतबा रसूल के चेहरे को देखा, उसमें बच्चा है। ए मोहम्मद 3 दिन हो गए ये बच्चा ना हंसता है न रोता है न खाता है न पीता है न बोलता है न आंखें खोलता है। एक मर्तबा रसूल ने बच्चे को अपनी आगोश में लिया, बच्चे ने अपनी आंखें खोली, एक मर्तबा बच्चे ने सलाम किया, अस्सलाम वालेका या रसूल अल्लाह। रसूल ने जवाब दिया, अलैका सलाम या वली अल्लाह। बोलो बोलो السلام یا ولی اللہ, تو لا الہ الا اللہ کی طرح پاک ہو, محمد رسول اللہ کی طرح پاک ہو. اچھا پاک ہوگا کون؟ جسے دیکھ کے کبھی اللہ یاد آئے, کبھی رسول اللہ یاد آئے. اگر ایسا ہے تو پھر وہ ان کی طرح پاک ہوگا. تو عزیزان گرامی بچے کو لے کے اب یہ اپنے گھر کی طرف چلے. اچھا ہوتا کیا ہے؟ ہوتا یہ ہے کہ بچہ اگر ننیحال میں پیدا ہو تو خالہ آ کے کہتی ہیں کہ اس کی آنکھیں ماموں جیسی, पेशानी नानी जैसी, रुखसार छोटे मामू जैसे. यानी ननिहाल में क्या पैदा हुए, ददिहाल का हिस्सा ही खत्म होता है भाई. और अगर ददिहाल में पैदा हो गए तो फूफियां आ जाती हैं, चाची ताई आ जाती है, वो आके कहती हैं आंखें तो ताया जैसी हैं, रुखसार छोटे चचा जैसे हैं, नाक मेरे जैसी है. मियां ददिहाल में क्या पैदा हो गए, ननिहाल का हिस्सा खत्म. हाँ मौलाना हज़रत हसन ज़ादी मरहूम क़िबला फरमाया करते थे कि जब अली पैदा हुए और रसूल लेकर अली को एक मर्तबा घर पहुंचे, महल भर की औरतें जमा हो गई कि बच्चे का नाक नक्शा कैसा है, अब रसूल कहे तो क्या कहे. बच्चा ना ननिहाल में पैदा हुआ ना ददियाल में पैदा हुआ. एक मर्तबा जिब्रील नाजिल हुए, जिब्रील ने नाजिल होने के बाद कहा मोहम्मद खामोश मत रहो, मोहम्मद खामोश मत रहो, अगर लोग पूछे तो कह दो अली का हाथ यदुल्लाह, अली की आल लसानुल्लाह, अली का चेहरा बजुल्ला, हमारे घर पैदा हुआ. अली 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 अली. हाँ हाँ अब रसूल ने कहने को तो कह दिया, मगर एक मर्तबा कभी ना घबराने वाला रसूल परेशानी के आलम में जिब्रील को देखने लगा. जिब्रील हमने कहा था वजल्ली मिल्लतुल का सुल्तान नसीरा, हमने अपनी मदद के लिए अल्लाह से मांगा था, अल्लाह ने एक एक करके सब वापस ले लिया. अब जो चीजें बची हुई थी जल्दी जल्दी नबी ने गिनवाना शुरू की. जिब्रील तू भी जाके कह देना कि मोहम्मद ने कहलवाया है या अली, लहमों का लहमी, दमों का दमी, सिल्मों का सिल्मी, अरबों का अरबी, तेरी जंग मेरी जंग, तेरा गोश्त मेरा गोश्त, तेरा खून मेरा खून. अली अली मुस्कुराने लगे, अरे हम तो विलादत के पहले दिन तकसीम हो गए, आधा अल्लाह ने ले लिया आधा रसूल अल्लाह ने ले लिया. अब अगर ये मजमा अली से मोहब्बत करे अली से नहीं होगी, आधी अल्लाह से होगी, आधी रसूल अल्लाह से होगी.
मिलके बोलो मिलके। ऐसा पाक हो तो सही, कोई ऐसा पाक हो तो सही जिसे देख के अल्लाह याद आता हो, अरे जिसे देखकर रसूल याद आता हो। बाजी जाने गरामी उसी का कलमा पढ़ा जाएगा। लीजिए, अगर अल्लाह किसी को पाक कह दे तो याद करो वो इब्तदा इस्लाम जब तमाम सहाबा के दरवाजे मस्जिद नबवी में खुलते थे, ऐसे गोल सहन था और सब दरवाजे मस्जिद के सहन में खुलते थे तमाम मुसलमानों के, तमाम सहाबा के। बाजी जाने गरामी तय्यब का कलमा होगा ना, पाक का कलमा होगा ना। बस जब सब दरवाजे खुलते थे एक दिन जिब्रील आए, जिब्रील ने आने के बाद कहा या रसूल अल्लाह अपने सहाबा से कहो और बात ये दरवाजे बंद करना पड़ेंगे, ये दरवाजे नहीं खुलेंगे, सब दरवाजे अपने अपने बंद कर लें। इसलिए कि जब कदम रखते हैं पहला कदम मस्जिद में रखा जाता है, घर में आते हुए भी जाते हुए भी, और हर हालत में आदमी मस्जिद में जा नहीं सकता, ये सब दरवाजे बंद कर ले, बस आपका दरवाजा खुला रहे, अली का दरवाजा खुला रहे। आखिर जिब्रील प्रॉब्लम क्या है, मुश्किल क्या है, क्या ये मुसलमान नहीं है? का मुसलमान तो है मगर तय्यब नहीं है। इसलिए कि इन पे नजासत तारी हो जाती है। हर हाल में ये मस्जिद में नहीं जा सकते, लिहाजा सब अपने दरवाजे बंद करा लें। लीजिए नौशाद भाई, सब दरवाजे बंद। जब सब दरवाजे बंद हो गए, फकत दो दरवाजे तीन दरवाजे रह गए, एक मस्जिद का दरवाजा, एक मोहम्मद का दरवाजा, एक अली का दरवाजा। हमें आयत याद आ गई, हमने जब अल मस्जिद का दरवाजा देखा का ला इलाहा इल्लल्लाह, जब मोहम्मद का देखा मोहम्मद रसूल अल्लाह, जब अली का देखा अली वलीउल्लाह। अज़ीज़ाने गरामी ये तय्यब कलमे हैं, पाक हो तो कलमा पढ़ा जाए। जब सबके दरवाजे बंद हो गए तो एक साहब आगे बढ़े, कहा रसूल अल्लाह हमें खोलने दो। कहा आप में क्या खासियत है भाई? कच्चा रसूल अल्लाह एक खिड़की खोलने दो। कहा मैं क्यों खोलने दूं? कच्चा बिल्कुल ही छोटा सा हदीस से खोखा है, अंगूठी के नब के बराबर जैसे अंगूठी का नग है। बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। हाँ वो रसूल अल्लाह से जानते थे कि कल को रवायत गढ़ देगा, हमने देखा था सुराख से ऐसे पढ़ा करते थे। हाय हाय हाय, बाजी जाने करा समझे। वो अल्लाह का रसूल था, काने दरवाजा नहीं खोल सकते। जब किसी का पता चला जनाब हमजा आगे बढ़े, जनाब हमजा रसूल के चहेते हैं, चचा भी हैं, दो साल बड़े हैं, ऐसा कोई फर्क भी नहीं है। आगे बढ़े, बढ़ने के बाद कहा मोहम्मद तुमने सबके दरवाजे बंद करा दिए, हमारा भी दरवाजा बंद करा दिया, और अब्बास वो भी आपका चचा है, वो तो मुझसे भी बुजुर्ग है, उसका भी दरवाजा बंद करा दिया, और हमारा बच्चा, हमारा भतीजा अली, उसका दरवाजा खुला रहने दिया। अजीब जवाब रसूल ने दिया। देखिए हर लफ्ज का तर्जमा मिंबर पे नहीं कर सकता, खुदा की कसम वरना दरफे अकीदत छलक जाएगा। अजीब जवाब रसूल ने दिया, भाई इशारे में तर्जमा कर रहा हूं और गुजर रहा हूं। रसूल ने कहा कि सबके दरवाजे बंद होंगे, मेरा अली का खुलेगा, क्या फर्क क्या है? फरमाया ला यहिल्लु लि अहदिन अन यज्तमा फी मस्जिदिन इल्ला अना व अली। भाई तुम मस्जिद में हालत नजासत में आ नहीं सकते, मैं और अली यहां साहिब औलाद बन सकते हैं। मैं अली, अली यहां साहिब औलाद हो सकता है। तो आप समझे, अली वो है जो काबे में आया, बच्चे वो है जो मस्जिद में आ सकते हैं। तो अब इंसान का बच्चा बन, अली के बच्चों को अपने बच्चों जैसा न कहना। बाजी जाने गरामी हम साहिब, ये अली हैं, अली वलीला, यहां से लाए अली वलीला। किसी ने पूछा था पांचवें इमाम अलैहिस्सलाम से, मत दीन, ये दीन क्या है? ए इमाम ये दीन क्या है? अच्छा पूछने वाला था रिजवान साहब मुनाफिक, का ये दीन क्या है? फरमाया दीन खमसतो खसालिन, दीन की पांच खसलतें हैं, पांच आदतें हैं। क्या कहा? अकामुस्सलात, अकामुस्सलात का नमाज पढ़ना, अलमुहाफजत अलसोम रोजा रखना, अलहज्जो अला बैतुल्लाह बैतुल्लाह का हज करना, जकात को पाबंदी से देना, और पांचवे विलायत तो जद्दी अली इब्ने अबी तालिब, मेरे दादा अली की विलायत का इकरार करना।
आएगी मंजिल आएगी आएगी, ऐसे नहीं बैठेंगे, मंजिल आएगी। कहा पांच पांच अलामतें दीन की हैं। उसने कहा अच्छा मौला ये बताइए इनमें सबसे ज्यादा वजनदार कौन सी है, इसमें सबसे ज्यादा वजनदार कौन सी है, क्या अमित सलात क्या नमाज। फरमाया ला ला वल्लाह ला, नमाज सबसे वजनी नहीं है। उसने कहा अमित सयाम क्या रोजा, का ला ला वल्लाह ला, रोजा सबसे वजनी नहीं है। कहा अच्छा हज, का ला ला वल्लाह ला, हज सबसे वजनी नहीं। कहा अच्छा तो फिर जकात होगी, का नहीं जकात भी नहीं। मुनाफिक था, चार पूछ के खामोश हो गया। हाय हाय, पर जिनके घर की बात थी मेरा इमाम तकिए के बल कहानियों को टेक के उठा और कहा अल्लाह तेरा चेहरा सिया करे, विलायत तो जद्दी अली इब्ने अबी तालिब, मेरे दादा की विलायत सबसे वजनी है, सबसे वजनी है। उसने कहा वाह वाह मौला वाह, नमाज अल्लाह की थी हल्की हो गई, रोजा अल्लाह का था हल्का हो गया, हज ज़कात अल्लाह के थे हल्के हो गए। आपके दादा अली की विलायत सुनिए, इधर देखिए, आपके दादा अली की विलायत सबसे ज्यादा वजनी हो गई। एक मर्तबा मेरे बोला ने देखा का अल्लाह तुझे जहन्नम रसीद करे, मेरे दादा की विलायत में शक करने वाले क्या तुझे मालूम नहीं है, नमाज मुसाफिर की कसर हो जाती है, रोजा मरीज पर नहीं होता है, हज गरीब पर नहीं होता है, ज़कात फकीर पर नहीं होती है, मगर मेरे दादा अली की अमीर पे भी वाजिब, गरीब पे भी वाजिब, मुसाफिर पे भी वाजिब, फकीर पे भी वाजिब। बोलो बोलो, या अली अली माला अली माला अली माला अली माला, अली अली। अली मौला अली मौला अली मौला अली मौला अली मौला अली मौला हमारे दादा अली की विलायत हर एक के ऊपर वाजिब है। अच्छा एक आदमी आया, आपने देखा नमाज आधी पढ़ रहा है इशा की, कहा क्या कर रहे हो, कहा मैं न्यूयॉर्क से आया हूं। एतराज गलत बंदा ठीक, समझेगा। एक आदमी आया, आपने देखा माह रमजान है, ऐसे छिपा के केले खा रहा है, आपने कहा शर्म नहीं आती, उसने कहा मैं शुगर का मरीज हूं, डॉक्टर ने भूखा रहने को मना किया है। एतराज गलत बंदा ठीक। एक ने ये कहा कि साहब अरे आप हज को नहीं जाते हो, उसने कहा मेरे ऊपर $50,000 का कर्जा है, आप अदा कीजिए, अल्लाह का घर देखने का शौक किसे नहीं है। एतराज गलत बंदा ठीक। एक को कहा आप ज़कात नहीं देते हो, उसने कहा मेरे पांच बच्चे हैं, घर का खाना पूरा नहीं होता, गैर रिजवान से एक डायरी क्लीन दिला दो, मुस्तकिल ज़कात देने लगूंगा, तो बताइएगा भैया। उसने कहा जब मेरे पास कुछ है नहीं तो मैं ज़कात दूं कहां से, यानी एतराज गलत और बंदा ठीक। बाजीजाने गरामी, मगर अली की विलायत वो चीज है, हाय हाय, अली की विलायत वो चीज है जो ये नहीं कह सकता। अगर ये कहे कि मैं मुसाफिर हूं का झूठा है, अली वलीला क्यों नहीं पढ़ता का मैं गरीब हूं का झूठा है, अगर कह अली वलीला क्यों नहीं पढ़ता का मैं तो फकीर हूं का झूठा है, मैं मकरूज हूं झूठा है, पर इसका भी फकत एक ही सोल्यूशन है भाई। सीधी सीधी बात क्यों नहीं कहते, जब मेरी माँ ने मुझे तहारत नहीं दी मैं कैसे पढ़ूं। मंजिल है भाई, बाजुजाने ग्रामी ये अली की विलायत है। और लोगों ने चाहा कि अली का तज़करा ना हो, खुदा की कसम अली के तज़करे को रोकने के लिए क्या क्या नहीं किया गया।
क्या क्या नहीं किया गया। रोने वाली आंख निकाल ली जाती थी, मातम करने वाला हाथ काट लिया जाता था। अजीजाने गरामी, उधर ज़ियारत को पढ़ने वाले कदम हटा दिए जाते थे। अजीजों, बनी अब्बास ने पूरी ताकतें झोंक दी, बनी उमैया ने सल्तनतें लगा दी, टर्की के खिलाफत हाउस की वहां पे पूरी आजमतें लग गई, दिल्ली के मुगल सलातीन के खजाने खर्च हो गए। सबकी तमन्ना ये थी कि जिक्र अली ना हो, जिक्र अली ना हो, जिक्र अली ना हो। मगर मोहब्बत करने वालों ने जब तारीख का वरक उल्टा, बनी उमैया नहीं रहे, बनी अब्बास नहीं रहे, मुगल सलातीन नहीं रहे, टर्की का खिलाफत हाउस नहीं रहा, मगर खुदा की कसम जिंदान तबाह हो गए, जंजीरें पारा हो गई। बनी उमैया मर गए, जिक्र अली ना मरा, बनी अब्बास मर गए, जिक्र अली ना मरा। अब जो मोहब्बत का वरक उलट के देखा, यहां भी अली, वहां भी अली, वहां भी अली, हर तरफ अली नजर आया, हर तरफ अली नजर आए, हर तरफ अली नजर आए। अली अली की सदा थी जिधर जिधर देखा, अली अली नजर आए जहां जहां पहुंचा। अजीज आने ग्रामी, तरफ अली थे। कहो साहब, आपको अली के सिवा कोई जिक्र याद ही नहीं है, आप किसी का तज़किरा ही नहीं करते, आपको अली के सिवा कोई बात याद नहीं। मैंने कहा चलिए, मैं फकत रसूल अल्लाह का तज़किरा करूंगा। रसूल अल्लाह शबे हिजरत अल्लाह ने हुक्म दिया, जिब्रील को भेजा कि फौरन मदीने चले जाओ, अपने बिस्तर पे लिटा दो। अब भैया, या तो बिस्तर खाली छोड़ो या फिर मुझे नाम लेने दो। तो किसे लिटा के गए? अली को। अच्छा, काबे का हज करने जाते हैं भैया, वहां जरा सा एक दर बना हुआ है। एक साहब मुझसे मिले कि भाई ये दर कैसा है? मैंने कहा भैया मुझ पे बैन लगा हुआ है, मैं तज़किरा नहीं कर सकता। कहां कहां से निकालिएगा अजीजो? गदीर के मिंबर का जिक्र करोगे, अली का नाम आएगा। खैबर के दरवाजे का जिक्र करोगे, अली का नाम आएगा। समझिए, बैत शजरा का जिक्र करोगे, अली का नाम आएगा। फातिमा के अक्द का जिक्र करोगे, अली का नाम आएगा। करबला की कुर्बानी का जिक्र करोगे, अली का नाम आएगा। अलमदार का जिक्र करोगे, अली का नाम आएगा। सूरह बरात की तबलीग का जिक्र करोगे, अली का नाम आएगा। सूरह दहर के नजूल का जिक्र करोगे, अली का नाम आएगा। हर जगह अली नजर आएंगे, बस एक रास्ता है जहां अली नजर नहीं आते। हर जगह अली मिलेंगे, न दामन बचाइए, बचना अली से है तो जहन्नम में जाइए। बचना अली से है तो जहन्नम में जाइए, अली हर जगह नजर आएंगे। जाने ग्रामी, कहा साहब वो तो मुकद्दर में लिख दिया था अल्लाह ने। एक साहब शिवली नौमानी नाम है, उनका आजमगढ़ के थे, यूपी के। उन्होंने पूरी किताब लिखी, पूरा वाकया खैबर लिखा भाई, और लिखने के बाद बाद में छोटा सा एक जुमला लगा दिया कि वो इतना बड़ा दरवाजा नहीं था, वो तो जोश मोहब्बत में बढ़ा देते हैं, वो तो रोजे अजल से अल्लाह ने मुकद्दर में लिख दिया था, और ऐसा कोई वजनी था भी नहीं। मैं कहूंगा मौलाना ठहरो ठहरो ठहरो, अरे अली की दुश्मनी में दूसरों को तो बदनाम करो जिनसे 39 दिन तक वो भी नहीं पता। बोलो, हैदर तो मुकद्दर में लिख दिया था। अच्छा, ये मुकद्दर भी बुराई के जमाने में याद आता है साहब। अच्छे के जमाने में मुकद्दर याद नहीं आता आदमी को, होता है। एक साहब का बच्चा हर साल कॉलेज में फेल हो रहा था, आप गए जाने के बाद कहा, अरे भाई बड़ा अफसोस हुआ। कहा साहब क्या बताएं, बड़ी मेहनत करता है, बड़ी मशक्कत करता है, मगर लगता है शायद मुकद्दर में नहीं है। और एक साल पप्पू पास हो गया। बाजी जाने गरामी, एक साहब के बेटे ने यूनिवर्सिटी टॉप की, पहले ही साल टॉप कर दी। आप मुबारकबाद के लिए गए, आपने जाने के बाद कहा, हाँ मियाँ ये क्या टॉप करता, अल्लाह ने मुकद्दर में लिखा था। मुंह नोचलेगा वो आपका, आप बड़े आए मुबारकबाद देने वाले। हमारे बच्चे ने दिन को दिन ना समझा, रात को रात ना समझा, आप कहते हो मुकद्दर में लिखा था। बाजीजाने गरामी, अजीब मामला है अली के मुकद्दर का। अगदे फातिमा अली के मुकद्दर में, हुसैन का बेटा अली के मुकद्दर में, खैबर का आलम अली के मुकद्दर में, नाज़े अली अली के मुकद्दर में, काबे
मक्के में विलादत अली के मुकद्दर में, मस्जिद में शहादत अली के मुकद्दर में, सूरह तहर अली के मुकद्दर में, हालत इंसान अली के मुकद्दर में, रोटियों पे जन्नत अली के मुकद्दर में, आया विलादत अली के मुकद्दर में। भैया तुम्हारे मुकद्दर का हम पे इलाज नहीं है, एक पत्थर उठा के मारो, मुकद्दर फोड़ के मर जा। ग्रामी हम जो अली को मानते हैं, अली के किरदार की बुलंदी पर मानते हैं, अली को मानने में हमें सेफ साइड नजर आई। भाई इकबाल भाई बिना वजह नहीं माना हमने, मौलाना बड़ी सेफ साइड नजर आई। हम बेवकूफ थोड़ी हैं, हम तो बिना वजह तकलीद भी नहीं करते किसी की। हम जब देख लेते हैं परख के, और जिस दिन ये जाहिर हो जाए कि नहीं लाए तक तकलीद नहीं, फौरन चेंज कर दो, मगर करो, समझेगा, मगर करते रहो। सरदार अज़ीज़ाने गरामी है क्या, तो इमाम कैसे मान लेंगे साहब बिला वजह, हमें सेफ साइड नजर आई। वो सेफ साइड क्या है वो सुन लीजिएगा साहब। मैं रहने वाला हूं दिल्ली का, कुर्बनवा का, जवार का, वहीं करीब का। मुझे आना था आपके अटलांटा, मैंने कहा साहब पहली मरतबा अमेरिका जा रहा हूं, कई रस्ते में खो ना जाऊं, कई फ्लाइट चेंज करनी है, तो क्या करूं। मेरे भाई ने कहा इन्हीं में से किसी को पकड़ लो, मैंने कहा ठीक है। एक साहब से एयरपोर्ट पे हमने जाकर, भाई हमारा कोई रैबर बनेगा, कोई हमें लेके चलेगा। एक साहब ने कहा हाँ हाँ मैं दुबई उतर रहा हूं, चलिए। तो आप बताइएगा, मैंने कहा भाई हमें अटलांटा जाना है। दूसरे साहब ने कहा हाँ मैं पेरिस उतर रहा हूं, चलिए। भैया मैं अटलांटा जाना है। तीसरे साहब ने कहा अरे परेशान क्यों होते हैं, चलिए मैं न्यूयॉर्क उतरूंगा। मैंने कहा हमें न्यूयॉर्क नहीं ठहरना, हमें अटलांटा जाना है। एक साहब बड़े, उन्होंने कहा मौलाना घबराइएगा नहीं, हम दुबई भी आपके साथ होंगे, हम पेरिस में भी आपको मिलेंगे, हम न्यूयॉर्क में भी मिलेंगे, हम अटलांटा में भी मिलेंगे। आप आदे रसूल मानने को हम सबको मान ले, मगर पहले वादा करो कब्र में मिलोगे, महशर में मिलोगे, कौसर में मिलोगे, वादा करो। हमें कोई वादा तो करे कि हमको मिलता रहेगा। तो अली के मानने में जिसे साइड लिया था, हमने अली को मान लिया, वरना भैया हम बिला वजह क्यों किसी को माने। तो अजीजो इसलिए हमने इनका कलमा पढ़ा, क्योंकि ये कलमा काम आने वाला है। अली अटूट बंधन का नाम है, हर बंधन टूट जाएगा। किसी कच्चे पक्के दामन पे हाथ न डालना, फट जाएगा, खुद भी गिरेगा, तुम्हें भी गिराएगा। भाई इस दामन को पकड़ लो, इस दामन में पेवन है मगर धब्बे नहीं है। अजीज आने के नामी, इसलिए हमने अली उमलिल्ला पढ़ा, इसलिए हमने अली को कलमाए तैयबा में शरीक किया। अजीज आने के नामी, कलमाए तैयबा जो शिजर तैयबा जैसा है, आज पता चला कलमा कुरान से कहां से आया। कुरान ने तीन कलमे मांगे हैं, तावीलुल आयाति ज़ाहिरा फी इतरति ताहिरा, जहां सख्त आयात की तावील इमाम रज़ा ने की, उसमें यह है रवायत कि इससे मुराद हमारे दादा का कलमा है, हमारी खिलाफत का इकरार है, वरना इस आयत की कोई तावील हो ही नहीं सकती। बाज़ीज़ाने गरामी, कलमाए तैयबा शजर तैयबा जैसा है, और अजीजो कलमाए खबीसा शजर खबीसा जैसा है। अली साहब ना, अली ठेस ना लग जाए आप गिनों को, मैं कैसे गिनवाऊं ये शजराए खबीसा क्या है। अजीजाने ग्रामी, ख्याल खातिर अहबाब चाहिए हरदम, अनीस ठेस ना लग जाए आप गिनों को। लीजिए शजराए तैयबा तो कम से कम बता ही सकता हूँ। किसी ने छठे इमाम से पूछा, मुफज्जल ने पूछा मौला ये शजराए तैयबा क्या है। अच्छा ये भी अजीब इत्तफाक है, उस मुफज्जल ने पूछा, ये मुफज्जल आपको सुना रहा है।
तो क्या है, क्या ये शजरा तैयबा क्या है? फरमाया रसूलुल्लाह है असलोहा व अमीरुल मोमिनीन फरोहा व लइमतु मिन वलदही अहसानोहा व इल्महुम समरतोहा व शियतुहुम वराकोहा इजा यवल्लदुल मोमिनो फतुरकुल वरका अला तिलका शजरा इजा यमूतुल मोमिनो फतस्कुल वरका मिन तिलका शजरा। फरमाया रसूलुल्लाह इस शजरे की जड़ है, अनीस का तना है, ग्यारह इमाम उसकी शाखें हैं, उनका इल्म उसके फल हैं, उनके शिया उसके पत्ते हैं, शिया पत्ते हैं, शिया पत्ते हैं। फरमाया जब कहीं हमारा हुबदार पैदा होता है, जब कहीं हमारा शिया पैदा होता है, शजराए तैयबा पे एक नया पत्ता होता है, और जब हमारा शिया दुनिया छोड़ता है, शजराए तैयबा से एक पत्ता झड़ जाता है, तो अब ये फैसला तुम पे छोड़ा मैंने। अगर अपने को शजराए तैयबा का पत्ता समझते हो तो इस दरख्त से वही राबता रखना पड़ेगा जो पत्तों का शजर से होता है। नहीं नहीं नहीं, मैं बात पहुंचा नहीं पाया, मैं बात पहुंचा नहीं पाया। अज़ीज़ाने गरामी, दूर से देखकर शजर के बारे में, दरख्त के बारे में कोई बता ही नहीं सकता अगर उस पे पत्ते ना हो। हाय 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 हाय, बड़ी लतीफ बात मैंने पेश की है। पता नहीं चलेगा आम का है कि नीम का है, अगर पत्ते ना हो शजर दूर से पहचाना नहीं जाता, शजर पहचाना जाता है पत्तों से। तो तुम्हें ऐसा होना चाहिए, तुमको देखें अहले बैत को पहचाने, ऐसा होना चाहिए शिया को। अज़ीज़ाने गरामी, हमें ऐसा होना चाहिए कि दुनिया हमें देखे और अहले बैत को पहचाने। भाई मैं ना सही, तुम ना सही, हम में से कोई ना सही, इस शजर पे सलमान तो है, अबू ज़र तो है, मिरदाद तो है, अम्मार तो है, उज़ैफ़ा तो है, मालिक अश्तर तो है। उस शजर पहचाना जाता है पत्तों से। बेवकूफ अली को पहचानने निकला है, पहले कंबर को पहचान। जब कंबर पहचाना जाए, जब कंबर पहचाना जाए, तब अली समझ में आएगा। पहले कंबर को पहचानो तो सही कि कंबर क्या है, पहले सलमान को पहचानो तो सही। यानी शजर के पत्तों को ऐसा होना चाहिए। अज़ीज़ाने गरामी, अच्छा शजर के पत्तों का रंग अलग अलग होता है भाई, एक रंग के नहीं होते, समझिएगा। तो इस शजर पे अलग अलग पत्ते हैं, किसी का, किसी में रंगे वफा है, किसी में रंगे शुजात है, किसी में रंगे नमाज है, किसी में रंगे रोजा है, किसी में रंगे मातमदारी है, किसी में रंगे सलात है, किसी में रंगे तकलीद है। शजर अपने पत्तों से पहचाना जाता है। अजीजो, इस पे अलग अलग पत्ते लगे हुए हैं। वफा के पत्ते का नाम अब्बास है, शुजात के पत्ते का नाम जैनब है, सब्र के पत्ते का नाम असगर है। अलग अलग रंग है, अलग अलग रंग है। ये अली का शजरा है, ये शजराए तैयबा है। अजीजो, हमें ऐसा होना चाहिए कि दुनिया हमको देखती जाए, अली को पहचानती जाए, अहले बैत को पहचानती जाए। और जब तुम ऐसे होगे तो फिर होगा क्या? छठे इमाम ने फरमाया, बाल दफा ऐसा होता है कि हमारा चाहने वाला घर से निकलता है, उसका नामा अमाल खाली होता है धुले हुए कपड़े की तरह, समझेगा। इत्तेफाक से नेकी नहीं होती, चाहने वाला हमारा ही होता है। मगर जो बाजार का चक्कर लगा के घर में दाखिल होता है वापस, तो नेकियों का बोझ इतना होता है कि दे दिया जाए तो उठा नहीं सकता। कहा मौला उसने क्या किया होता है? कहा किया कुछ नहीं होता। अब गौर से सुनिएगा, मुझे दोबारा हदीस न पढ़नी पड़े, देखो इस बात तक कौन पहुंचता है। कहा किया उसने कुछ नहीं होता, जैसे ही वो बाजार में निकलता है, हमारे दुश्मन एक दूसरे को कोहनियां मार के कहते हैं, वो जा रहा है राफजी, वो जा रहा है बिदती, वो जा रहा है काफिर। चूंकि उसे ये लकब हमारी मोहब्बत में मिलते हैं, हमारी मोहब्बत में मिलते हैं। लिहाजा अल्लाह कातिबाने कजा व कदर से ये कहता है, इतना लिख दो इसका भी पूरा हो जाए और को भी तकसीम कर दे। मगर ये होगा किसके लिए? होगा किसके लिए? जो बाजार से गुजरे तो रफ्तार बता दे, अली का शिया जा रहा है। हाय हाय, ये कह दे साथ में, अली का शिया जा रहा है। अज़ीज़ाने गरामी, का चूके गिबत करने वाले की तमाम अच्छाइयां उसके खाते में जाती हैं, लिहाजा नामाए माल भर जाता है। बाइज़ाने गरामी, कुरान में है कि कुछ लोगों को बड़ा घमंड होगा कि हम जन्नत में जाएंगे और फेंक जहन्नम में दिए जाएंगे। वो जहन्नम के गोशे गोशे में जाके ढूंढेंगे, फरिश्ते कहेंगे भाई यहाँ क्या तलाश कर रहा है? वो कहेगा मालना लानरा रजालन कुन्ना नौदों में नलशरार। अबे हो क्या गया, आज हमें यहाँ वो नहीं दिखाई दे रहे दुनिया में जिन्हें हम बिदती कहते थे। Oh!
बेशुमार। अजीजाने ग्रामी वो नहीं दिखाई दे रहे जिन्हें दुनिया में हम अशरार कहते थे, बदतरीन कहते थे, बुरा भला कहते थे। छठे इमाम से मुफज्जल ने पूछा, मौला मौला ये कौन लोग होंगे जिन्हें जहन्नम में ढूंढा जाएगा मगर ये नहीं मिलेंगे? फरमाया, अंतुम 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 फिर नारे तुतलबून और फिर रोजे थे तो वरून। अरे तुम ही तो हो, तुम्हें जहन्नम में ढूंढा जाएगा, तुम जन्नत में ऐश कर रहे होगे। अंतुम फिर नारे तुतलबून व फिर रोजे थे तो वरून, मगर शर्त बड़ी सख्त है, बाजार से निकले। ऐसा ना हो, ऐसा ना हो 21 रमजान और सफेद पोश होके गुजर जाए। ऐसा ना हो अली के घर में मैयत उठने वाली हो और जरक बर्क लिबास में गुजर जाए। जाने ग्रामी जिसका कलमा पढ़ते हैं आप, जिसका दम भरते हैं आप, जिसके नाम पे मरने को तैयार रहते हैं आप, दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों में इस कौम का यही सेवा है। आज मुझे लोगों ने बताया कि 5-5, 6-6 घंटे का सफर तय करके 500-600 किलोमीटर से लोग आए हैं। जैसे अहमदाबाद से बंबई इतना फासला तय होता है, चूंकि यहाँ सड़कें अच्छी हैं। क्यों आए हो भाई, क्यों आए हो भाई? तुम्हारे पास किसी ने बुलावा नहीं भेजा है? जानते हो क्यों आए हो? अद्दमत उस साकबा में है कि जब 19 रमजान की रात आई, इमाम हसन ने कहा, बाबा मैंने अजीब ख्वाब देखा है। बताता हूं मैं तुम क्यों आए हो। बाबा मैंने अजीब ख्वाब देखा है। बेटा क्या ख्वाब देखा? मैंने देखा जिब्रील कोहे अबू कुबैस पे नाजिल हुए, उठा के 2 पत्थरों को काबे की छत पे गए, जाके आपस में टकराया और रेजा रेजा हो गए और उनकी खाक तमाम घरों में गई। फरमाया, बेटा तुम बर्दाश्त नहीं कर सकोगे। बाबा बताइएगा, आपका बेटा हूं मैं, बर्दाश्त करूंगा। फरमाया, बेटा ये पत्थर टकराने का मतलब है आज मैं शहीद किया जाऊंगा, और जिन घरों में खाक गई कयामत तक वो मेरे शियों के घर हैं, उनमें मेरा सोग मनाया जाएगा, वो मेरा मातम करने के लिए जमा हुआ करेंगे। ए मौला तेरे सोगवार आ गए। रवायत में है रोजाना एक बेटे के यहाँ या बेटी के यहाँ इफ्तार किया करते थे। जब 19 की रात आई, अली उम्मे कुलसूम के यहाँ गए, उम्मे कुलसूम ने इफ्तार के लिए कुछ नमक कोबिदा और थोड़ा सा शीर यानी दूध ला के रखा। एक मर्तबा अली ने कहा, उम्मे कुलसूम क्या तुमने कभी देखा है अली ने एक वक्त में 2 चीजें खाई हो? बेटी एक चीज ले जाओ, एक चीज रहने दो। बाबा क्या ले जाऊं बेटी? दूध उठाकर ले जाओ, थोड़ा सा नमक रहने दो। अली ने अपना आखिरी रोजा नमक से इफ्तार किया। बाजी दो, उम्मे कुलसूम कहती है, आधी रात गुजर गई, लोग घरों में पड़ के सो गए, मगर बाबा का आलम यह था, बार बार मुसल्ले से उठ के सहन में जाते थे, जाके दाढ़ी पे हाथ फेर के कहते थे, इन्ना लिल्लाह राजून। अरे ये वही रात है जिसका वादा रसूल अल्लाह ने मुझसे किया है। जज़ाकुम रब्बुकुम खैरन जज़ा, अल्लाह किसी गम में ना लाए सिवाय गम मज़लूम कर्बला। एक मरतबा उम्मे कुलसुम कहती है, मैं करीब गई, बाबा कौन सी रात की बात कर रहे हैं, किस वादे की बात कर रहे हैं? बेटी उम्मे कुलसुम, अब मुझसे रसूल अल्लाह ने वादा किया था, अरे 19 रमजान को ज़रबत लगाई जाएगी, आज तेरा बाबा शहीद किया जाएगा। बेटी ने बलन बलन गिरिया शुरू किया, बेटी सब्र करना, बेटी को समझा के अंदर भेजा, वक्त शहर करीब आया, घर से निकलना चाहा, घर में पले हुए परिंदे और बत्तखें, उन्होंने अली का दामन पकड़ा, अरे मौला न जाइएगा। रोकना किसी ने रोकना चाहा तो फरमाया, इन्हें ना रोको, ये अपने इमाम को विदा कर रही है, ये अली का मातम कर रही है। बाहर निकले फिर पलट के आए और आने के बाद कहा, उम्मे कुलसूम देखो अगर इनके खाने पानी का इंतजाम कर सको तो रखना, वरना इन्हें आजाद कर देना, किसी बेजबान को भूखा और प्यासा नहीं रखना चाहिए। मैं कहूंगा, या अली अरे करबला में आके देखो, अरे 6 महीने का बच्चा प्यासा है, आपकी पोती पानी मांग रही है।
जज़ाकुम रब्बकुम खैर जज़ा, जज़ाकुम रब्बकुम खैर जज़ा। अजीज़ो आपकी आवाज़ बुलंद हुई, अल्लाह आपकी आवाज़ों पर रहमत बरकतें नाजिल फरमाए। अहले बैत के गम के सिवा आपको कोई गम ना दे। दूर दूर से जमा हो के ज़ैनब के बाबा को का पुरसा ज़ैनब को देने वाले शियो, क्या तुम्हें मालूम है आप कुछ वक्त के बाद अली गुलदस्ते अजान पे जाने वाले हैं, जाके गुलदस्ते अजान पे अजान दे रहे हैं। अब गुलदस्ते से उतर के आए, इब्न मुल्जिम को जगाया, जगा के कहा वक्त नमाज हो गया। अजीजो बस अब आखिरी नमाज पढ़ने को अली मुसल्ले पे पहुंचे, रुकू किया, सजदा किया, अब जो सर उठाना चाहा, उठता हुआ सर गिरती हुई तलवार, कयामत आ गई। जिब्रील की आवाज आई, अल्लाह कर कतल अमीरुल मोमिनीन, अली कत्ल कर दिए गए, अरकाने हिदायत मुनजिम हो गए, ज़ैनब बिन बाबा के हो गई। जज़ाकुम रब्बकुम खैर जज़ा। बाजी साने गरामी ठहर ठहर के गिरिया कीजिएगा। असहाब आए, असहाब ने रवायत में एक कंबल बिछाया, कंबल पे अली को उठा के लेके चले, और आलम यह था कि खून बहता जाता था। अजीजो कंबल पे मेरा मौला तड़प रहा था। एक मर्तबा इसी आलम में जब घर के नजदीक पहुंचे, कहा बेटा हसन असहाब से कहो वापस चले जाएं, अब बड़ा गिरिया करेंगे आप, असहाब से कहो वापस चले जाएं, सासा आगे बढ़े, मौला इस हालत में छोड़ के आपको कैसे जाएं। कहा वापस चले जाओ। मौला क्यों चले जाएं? कहा इसलिए कि जब मेरी बेटी ज़ैनब कुलसुम मुझे जख्मी देखेंगी वो गिरिया करेंगी। अरे मैं नहीं चाहता ज़ैनब की आवाज गैर सुने। मैं कहूंगा मौला अरे कुछ दिन बाद यही कूफा होगा, ऊंट पे मेरी ज़ैनब होगी, आपकी बेटी खुतबा दे रही होगी। मौला अजीजाने गरामी 19 गुजरी, 20वीं तारीख गुजरी, लीजिए 21 की कयामत की रात आ गई। साथ साहिब ने सोहान अली का शिया कहता है, मैं एक मर्तबा गया, मैं एक मर्तबा जैसे घर पहुंचा तो थोड़ी देर बाद इमाम हसन बाहर तशरीफ लाए, आने के बाद कहा बाबा ने कहलवाया है सब वापस चले जाए, इसलिए कि मेरे बाबा का आखिरी वक्त आ गया। बस जैसे ये सबने सुना सब चले गए। सासा कहते हैं मैं चौखट पे बैठ गया, मौला मैं नहीं जाऊंगा। मौला सासा नहीं जाएगा जब तक अली को ना देख ले, नहीं जाएगा। मैं अली के करीब गया, जाके जैसे ही करीब पहुंचा वो कहता मेरी हैरत की इंतहा नहीं रही। अली के चेहरे पे जर्द रंग का कपड़ा बंधा हुआ था, पीले रंग का कपड़ा था, 19 को कपड़ा महसूस हो रहा था, लगन जब मैं 21 को गया तो रंग इतना जर्द हो गया था कि मालूम नहीं होता था कपड़ा कहाँ बंधा है, कदर रंग दर्द था। वो कहता है हमने देखा असीर नाम का जर्रा आया, जर्रा को बुलाया गया, जर्रा ने एक मर्तबा जख्म को देखा, देखने के बाद रोया, और रोने के बाद का मौला जख्म भी गहरा है लेकिन जिस तलवार को जिस जहर में बुझाया गया है वो इतना कारी जहर है, अगर एक कतरा दरिया में डाल दिया जाए कई मील तक मछलियां जिंदा नहीं बचेंगी। बाजी मौला जो वसीयत करना चाहते हो कर लो। वो असाजा कहता है मैंने सुना जैसे ये जर्रा ने कहा, हकीम ने कहा, फौरन पर्दे के पीछे से रोने का एक शोर उठा, हाय मेरा गरीब बाबा, हाय मेरा नमाज़े शब पढ़ने वाला बाबा। सब उठकर चले गए, अली ने वसीयतें शुरू की, अली ने वसीयतें शुरू की। यही वो 21 रमजान थी जिसमें अली ने कहा था ज़ैनब तुझे एक दिन इसी कूफे में आना होगा, तेरी रिदा छीनी जाएगी ज़ैनब, तेरे पास वो मेरे सन बांधी जाएगी ज़ैनब। मैंने खुद पढ़ा शहजादी ने सीने पे मुंह रख दिया, बाबा जिसके अब्बा सो हुसैन हुसैन जैसे भाई हो बाबा, अरे किसकी मजाल है कि उसके बाद वो हसन बांधे। बाजी जाने गरामी एक एक को इमाम हसन के सपुर्द करना शुरू किया। जब सब बच्चों को इमाम हसन के सपुर्द कर चुके, इमाम हसन के हाथ में हाथ दे चुके, उम्मुल बनीन कहती है मैंने देखा अली ने अब्बास का हाथ किसी के हाथ में नहीं दिया। अली अब्बास बैठे हुए कोने में रो रहे हैं। उम्मुल बलील गई, उम्मुल बलील के आंसुओं की नमी अली ने अपने पैरों के तलवों पे महसूस की, आंखों को खोला, बीबी क्यों रोती है, मौला क्या गुलाम किसी लायक नहीं था,
मेरे अब्बास से क्या खता हुई? क्या खता नहीं? अरे इसकी ड्यूटी दूसरी है। अब्बास को बुलाया, हाथ पकड़ा, हुसैन के हाथ में दे के कहा, ले हुसैन भाई का ख्याल रखना। जज़ाकुम रब्बकुम खैर जज़ा, जज़ाकुम रब्बकुम खैर जज़ा। अब्बास को बुला के गले से लगा लिया, हाथ उसका दे के हाथ में शब्बीर से कहा, एलाल ये गुलाम तुम्हारा है बावफा, मेरी तरफ से प्यार इसे कीजियो सदा, आफत का दिन जो तुझको मुकद्दर दिखाएगा उस रोज ये गुलाम बहुत काम आएगा। बाजीदाने गरामी ये बात कह के गश में चले गए। थोड़ी देर बाद गश से चौके, कहा बेटो मुझे मेरे बगल में हाथ दे के बिठाओ। बाबा क्या हुआ? कहा मैं भी ख्वाब में गया, देखा अल्लाह का रसूल कह रहा है अली मैं तुम्हें लेने आया हूं। फातिमा जन्नत से आ गई, रसूल अल्लाह आ गए। बाजी तो किस मुंह से कहूं, शम्मे इमामत गुल हो गई, ज़ैनब यतीम हो गई। अरे जनाजा उठ के चला, कब्रिस्तान में ले गए, अब जो कब्र खोदी दो हाथ नमूदार हुए। अरे मेरे अली को मुझको दे दो, मेरे भाई को। नाला है ज़िब्राइल का, खालिक दुहाई है, नाला है ज़िब्राइल का, खालिक दुहाई है। नाला है ज़िब्राइल का, खालिक दुहाई है। नाला है ज़िब्राइल का, खालिक दुहाई है। ज़िब्राइल का, खालिक दुहाई है। सजदे में तेरे शेर ने तलवार खाई है। सर पीटते हैं अहले ज़मा सब खड़े हुए, एक शोर है इमाम ने तलवार खाई है। हसन हुसैन से ज़ैनब जिगर फिगार, सुनती हूँ मेरे बाबा ने तलवार खाई है। अल्लाह से ये कहती थी जन्नत में फातिमा, अल्लाह से ये
बच्चे मेरे यतीम हुए, खालिक दोहाई है। इक्कीसवीं को उठ गया दुनिया का बादशाह, मैयत हसन हुसैन ने मिलकर उठाई है। अब्बास का तड़पना ज़ैनब से पूछिए, कहता है बचपना यही पहली जुदाई है। आता नहीं है बेटियों को मौत का यकीन, ज़ैनब पुकारती है के क्या नींद आई है। खुदा के शेर की सूए नजाफ चली, मैया खुदा के शेर की सूए नजाफ चली, हर सामत एक शोर है, हर शांत एक शोर है, मौला अली अली, मैया खुदा के शेर की सूए नजाफ चली, मैया खुदा के शेर की सूए नजाफ चली। साजादे शाहजादिया बाबा, शाहजादे शाहजादिया बाबा को रोते हैं, हके वली को खल्क के मौला को रोते हैं, हके वली को खल्क के मौला को रोते हैं, हके वली को खल्क के मौला को रोते हैं, जहरा के गरिये कैसी मुसीबत आ गई, मैया खुदा के शेर की सूए नजाफ चली, दीवारो दर है नौहकुना सर सोगवार, सर को पटकते जाते हैं मौला के जानिशार, सर को पटकते जाते हैं मौला के जानिशार, सर को पटकते जाते हैं मौला के जानिशार, एक तेगे जेरदार ने दुनिया उजाड़ दी, मैया खुदा के शेर की सूए नजाफ चली, मजलूमियत का हक का मददगार मर गया, मजलूमियत का हक का मददगार मर गया, बेवाओं का यत
यतीमों का गम ख्वार मर गया, बेवाओं का यतीमों का गम ख्वार मर गया, मुश्किल कुसा जुदा हुआ मुश्किल ये आ गई मैया। खुदा के शेर की हुए नजाब जैनब की नजर बाबा को पाएगी अब कहाँ, कुलसुम रोती जाती थी ले लेके हिचकिया, कुलसुम रोती जाती थी ले लेके हिचकिया, कुलसुम रोती जाती थी ले लेके हिचकिया, बाबा की याद आती है हर वक्त हर घड़ी मैया। ऐशोग वारो मेरे विलायत में शाम की, ऐशोग वारो मेरे विलायत में शाम की, मैयत उठाओ कांधों पर जख्मी इमाम की, मैयत उठाओ कांधों पर जख्मी इमाम की, मैयत उठाओ कांधों पर जख्मी इमाम की, कहते चलो यहाँ से नजफ तक अली अली मैया। खुदा के शेर की सोए नजफ चली मैया, खुदा के शेर की सोए नजफ चली, इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के सामने एक देबुल आए और मरसिया इमाम ने फरमाया कि ये मरसिया तुम पढ़ो मेरे जद का। तो इस रिवायत से जो है नस मिली है हमको कि हर मजलिस में मरसिया चंद बन पढ़े, उसके बाद फिर नौहा पढ़ता हूँ मैं। सदके गुलाम तेरी मुसीबत के याली ऐ जानशी जनाबे रिसालत के याली, खुरबा लहू भरी तेरी सूरत के याली, अय्याम है ये तेरी शहादत के याली, ये जुल्म बे जहत ये सितम बे सबब हुआ, तलवार तेरे सर पर लगी क्या गजब हुआ, उन्नीसवीं से आपका मातम है या अली, खू हो गए दिलों का ये आलम है या अली, दफ्तर जहां का दरहम है वो बरहम है या अली, माहे सियाम माहे मुहर्रम है या अली, मौला की नजर को गोहर अश्क लाए हैं ये रोजगार आपके पुरसे को आए हैं, बोले हुसैन बाप से हाथों को जोड़कर सब खाए फिर जो आप तनावल करें अगर, फरमाया रिस्क उड़ गया मजबूर है पिदर,
पानी भी अब गले से उतरता नहीं पिसर। दावत अली की आज है घर में इलाके, रोजा खुलेगा साथ रिसालत पनाह के। या अली या हुसैन, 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 या अली हुसैन, या अली या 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 हुसैन, या अली हुसैन, या अली या अली या हुसैन, या अली शहीद हो गए मौला, उजड़ गया कूफा। शहीद हो गए मौला, उजड़ गया कूफा। शहीद हो गए मौला, उजड़ गया कूफा। शहीद हो के कहती थी ज़ैनब, ये क्या हुआ भैया। हम आपके कहती थी ज़ैनब, ये क्या हुआ भैया। तड़प के कहती थी ज़ैनब, ये क्या हुआ भैया। हमारे बाबा के सर को किसी ने जख्मी किया। हमारे बाबा के सर को किसी ने जख्मी किया। अभी अभी तो गए थे खुदा के घर बाबा। शहीद हो उजड़ गया कूफा। शहीद हो गए मौला, उजड़ गया कूफा। दरे अली पहे कूफे के बेकसों का हुजूम। पछाड़ खाती है ज़ैनब, तड़पती है कुलसुम। पछाड़ खाती है ज़ैनब, तड़पती है कुलसुम। जो गुजरी है दिल अब्बा सुपर किसे मालूम। शहीद हो गए मौला, उजड़ गया कूफा। शहीद हो गए मौला, उजड़ गया कूफा। अमीर था वो गरीबों का चैने वाला। अमीर था वो गरीबों का चाहने वाला। अमीर था वो गरीबों
जाने वाला वो जो यतीम का और बेकसों का वारिस था, वो जो यतीम का और बेकसों का वारिस था, उसी को सजदे में जख्मी किया है वावेला, उसी को सजदे में जख्मी किया है वावेला, सरों को पीट के हसनैन करते हैं गिरिया, सरों को पीट के हसनैन करते हैं गिरिया, शहीद हो गए मौला उजड़ गया जाए करती है मातम अजीम ये गम है, बहाए आश के मुसलसल अली का मातम है, बहाए आश के मुसलसल अली का मातम है, जमीन रोती है चश्मे फलक भी पूर्णम है, जमीन रोती है चश्मे फलक भी पूर्णम है, शहीद हो गए मौला उजड़ गया कूफा, शहीद हो गए मौला उजड़ गया कूफा, तड़प के मौला से उम्मल मनीन ने कहा, तड़प के मौला से उम्मल बनीन ये कहा, हवाले सब को हसन के किया मेरे आखा, हवाले सब को हसन के किया है मेरा, हुजूर ने मेरे अब्बास को नहीं पूछा, हुजूर ने मेरे अब्बास को नहीं पूछा, मैं अपने नाल को सदखे करूं के रद्द हो बला, मैं अपने लाल को सदखे करूं के रद्द हो बला, शहीद हो गए मौला इधर गया कूफा, बिठा के पहलू में अब्बास को अली ने कहा, खुदा से मांगा था तुझको बराए कर्बला, खुदा से मांगा था तुझको बराए कर्बला, खुदा से मांगा था तुझको बराए कर्बला, ख्याल रख ना नबी ज़ादियों के पर्दे का, ख्याल रख ना नबी ज़ादियों के पर्दे का, हवाले करता हूँ शबीर के तुझे बेटा, हवाले करता हूँ शबीर के तुझे बेटा, जनाजा उठता है बैतुल शरफ से है दर का, जनाजा उठता है बैतुल शराब से दर, हुसैन रोते हैं अब्बास को है सकता सा, हुसैन रोते हैं अब्बास को है सकता सा, लहद में बिन्ते पयंबर
भी करती है गिरिया शहीद हो गए मौला उजड़ गया कूफा शहीद हो गए मौला उजड़ गया कूफा हाय हाय इमाम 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 आबिद इमाम काजिम इमाम हाय हाय इमाम आबिद इमाम काजिम इमाम हाय हाय इमाम हाय हाय इमाम हाय कर कर के याद सकीना को बगदाद का कैदी रोता है कर कर के याद सकीना को बगदाद का कैदी रोता है कर कर के याद सकीना को बगदाद का कैदी रोता है कर कर के याद सकीना को बगदाद का कैदी हर दूर निगाहों से लेकिन इसका भी जवां है बेटा सब याद रजा की आती है रुख कर के कर्बला का जख्मी अकबर जख्मी अकबर के सीने में नजरों से बोसे लेता है कर कर के याद सकीना को बगदाद का कैदी रोता है कर कर के याद सकीना को बगदाद का कैदी रोता है 14 बरस से कैद मगर फिर भी वो यही है कहता आबिद का रुकू और मेरा रुकू एक जैसे नहीं हो सकता मैं तन्हा हूँ वो माँ बहने बाजार से लेकर गुजरा है कर कर के याद सकीना को बगदाद का कैदी रोता है कर कर के याद सकीना को बगदाद का कैदी रोता है जब शाम के साये बढ़ते हैं बढ़ती है सदा ये गिरिया एक दर्द सा दिल में उठता है कहते हैं तड़प कर मौला है साथ रजा के मासूमा जिंदा में सकीना तन्हा है कर कर के याद सकीना को बगदाद का कैदी रोता है कर कर के याद सकीना को बगदाद का कैदी रोता है खुद कैद जहां पर काजिम है हर दिन है रजा के जैसा जिंदान है ये भी तंग मगर हर रात रजा का बाबा जिंदान शाम जिंदान
नाम जो याद आए दीवार से सर टकराता है कर कर के याद सकीना को बगदाद का कैदी रोता है कर कर के याद सकीना को बगदाद का कैदी रोता है मजलूम पराए देश में है धारस है दिल को फिर भी मिल जाएगा मुझको गुस्ल कफन बसती है मुसलमानों की मजलूम हुसैन मजलूम हुसैन की गुरीबत पर दिल खून के आंसू रोता है कर कर के याद सकीना को ओ बगदाद का कैदी रोता है कर कर के याद सकीना को मजलूमी मातम करती है पढ़ती है गुरबत नौहा वो जिसके दादा को आकर जिबरील जुलाए झूला लाशा उसका लाशा उसका मजदूरों ने बगदाद के पुल पे रखा है कर कर के याद सकीना को बगदाद का कैदी रोता है कर कर के याद सकीना को बगदाद का कैदी रोता है बगदाद के कैदी ने हरदम आबिद ने किया है गिरिया लेकिन अकबर इस गुरबत पर सजाद भी रोता होगा जंजीरों में था जकड़ा हुआ जब काजिम ने दम तोड़ा है कर कर के याद सकीना को बगदाद का कैदी रोता है कर कर के याद सकीना को बगदाद का कैदी रोता है ये जनाजा है अली का शाह खैबर गिर का ये जनाजा है अली का ये जनाजा है अली का शाह खैबर गिर का ये जनाजा है जनाजा है अली का शाह खैबर गिर का ये जनाजा है अली का ये जनाजा है अली का शाह खैबर गिर का ये जनाजा है अली का आज बाबा मर गया है सबरो सबीर का ये जनाजा है अली का ये जनाजा है अली का साहे खैबर गिर का ये जनाजा है अली का फातिमा जहरा के मरकद से सदा ने लगी फातिमा जहरा है सदा आने लगी ये मसाइब रह गया था क्या मेरी तकदीर का ये जनाजा है अली का ये जनाजा है अली का साहिबर गिर का ये जनाजा है अली का यार
رسول اللہ یہ جبریل نے رو کر کہا یا رسول اللہ یہ جبریل نے رو کر کہا ہائے رو کر کہا ایک حلقہ اور ٹوٹا نور کی زنجیر کا یہ جنازہ ہے علی کا یہ جنازہ ہے علی کا ساہ خیبر گیر کا یہ جنازہ ہے علی کا کیوں چلائی تیغ حیدر پر ابن ملزم بتا کیوں چلائی تیغ پر ابن ملزم بتا ہائے ملزم بتا قتل قرآن کر دیا کاٹا گلا تفسیر کا یہ جنازہ ہے علی کا یہ جنازہ ہے علی کا ساہ خیبر گیر کا یہ جنازہ ہے علی کا چھوٹے سے عباس بھی روتے ہیں سر کو پیٹ کر چھوٹے سے عباس ہائے سر کو پیٹ کر بچپنا عباس کا اور زخم دل پر تیر کا یہ جنازہ ہے علی کا جنازہ ہے علی کا ساہ خیبر گیر کا یہ جنازہ ہے علی کا یسرف سے سوئے کربلا ایک کاروا رخصت ہوا سر پہ علم سایہ فگن غازی کی آتی ہے صدا پہلا سفر زینب کا ہے سنسانی کر دو راستا کاروا کاروا عباس میر کاروا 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 عباس میر کاروا کیا شان ہے کیا دبدبا کیا لوگ ہے قرآنما صلی اللہ صلی اللہ آیات کا ہے قافلہ مشک و علم ان کا نشاں عباس میر کاروا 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 عباس میر کاروا اللہ کے پیارے ہے یہ آل نبی سارے ہے یہ قرآن کے پورے ہے یہ کونین کے تورے ہے یہ زیر قدم ہے آسماں عباس میر کاروا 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 عباس میر کاروا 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 عباس میر کاروا کوئی شبی ہے مصطفیٰ کوئی حسن کا دل ربا ہے کوئی آگ سے سیدہ شبیر کا یہ قافلہ تھامے علم جو ہے جوا عباس میر کاروا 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 عباس میر کاروا لو آ گیا اس کا علم غازی جسے کہتے ہیں ہم
चलो ये दम बदम अब्बास मीरे लश्करम बाबल हवाई ज मेहरबा अब्बास मीरे कारवा उस याली मौला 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 पर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलवात अस्सलामु अलैकुम या रसूलुल्लाह।